तो फाइनली अनबॉक्स करते हैं Realme 11 Pro Plus 5G की, जिसके बुकलेट में हमें केस के साथ एडाप्टर और टाइप सी की केबल देखने को मिलती है। डिवाइस Dimensity के पावरफुल प्रोसेसर 7050 के साथ देखने को मिलेगी, जिससे डिवाइस को आप गेमिंग के लिए भी कंसिडर कर सकते हैं। और डिवाइस में कर्व एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलेगा 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट की सपोर्ट के साथ, जो कि स्मूथ और कलर ऑप्टिमाइज डिस्प्ले देखने को मिलेगा। बात करें कैमरास की, तो डिवाइस में नेक्स्ट लेवल कैमरास देखने को मिलेंगे, क्योंकि मेन ही सेंसर 200 मेगापिक्सल का देखने को मिलेगा OIS की सपोर्ट के साथ। डिवाइस में 100 वोल्ट फास्ट चार्जिंग की सपोर्ट भी डिवाइस में देखने को मिलेगी।